हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल हेल्थ टिप्स फॉर ऑल में। आज के वीडियो में हम बात करेंगे खांसी के बारे में। आप हमारे वीडियो को अंत तक देखना। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक व शेयर जरूर करना। चलिए तो शुरू करते हैं। खांसना एक इरिटेटिंग और बड़ी ही दर्दनाक बीमारी है। यह एक ऐसी समस्या है जो कभी भी किसी को भी हो सकती है। जब भी मौसम में जरा सा भी बदलाव आता है तो सबसे पहले उसका असर हमारे शरीर पर पड़ता है और सर्दी खांसी जैसी बीमारी हमें जकड़ लेती है। सर्दी होने से हमारे नाक गले सभी बंद हो जाते हैं। हमें सांस लेने तक में भी कठिनाई होने लगती है। तो दोस्तों, अब हम आपको खांसी को दूर करने के कुछ आसान घरेलू उपाय बताएंगे जिससे आपकी खांसी 5 मिनट में ही छूमंतर हो जाएगी। नंबर 1, शहद। खांसी को दूर करने के लिए आप दिन में 1 चम्मच शहद 3 बार लें तो आपको राहत मिलेगी। शुद्ध शहद में ऐसे एंजाइम होते हैं जो खांसी से राहत दिलाते हैं। नंबर 2, तुलसी का काढ़ा। तुलसी के पत्ते को पीसकर रस निकाल लें, उसमें अदरक व शहद मिलाकर पिए। इससे आपकी खांसी दूर हो जाएगी। नंबर 3, अदरक। अदरक का काढ़ा पीना एक बहुत ही पुराना तरीका है खांसी को दूर भगाने का। अदरक को पानी में अच्छी तरह से उबाल लें, उसमें 2 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 3 बार पीने से खांसी में राहत मिलती है। नंबर 4, हल्दी। आधा कप पानी उबाल लें, उसमें 1 छोटा चम्मच हल्दी व 1 छोटा